रवि अपने बगीचे में खेल रहा था। तभी एक सांप उसकी ओर रेंगने लगा। सांप धीरे धीरे बच्चे की ओर बढ़ता है, लेकिन उसका पालतू कुत्ता टॉमी चौकन्ना था। टॉमी भौंकता है और सांप की ओर दौड़ता है। टॉमी ने सांप को भगा दिया और रवि सुरक्षित बच गया। रवि डर से टॉमी को गले लगाता है। रवि ने टॉमी को प्यार से देखा और कहा, तू मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। अंत में रवि टॉमी को हड्डी खिलाता है। प्यार और वफादारी अमूल्य है। क्या आपके पास कोई वफादार दोस्त है तो कमेंट में नाम लिखकर चैनल को सब्सक्राइब कर देना।